हे गाइस, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आप लोग कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे। और गाइस, मैं भी ठीक हूँ। और गाइस, मैंने कुछ दिन पहले इसी जगह पर स्नीजिंग वीडियो किया था। तो एक भैया ने बोला कि मुझे साड़ी पहन के सेम प्लेस पर स्नीजिंग करना है। तो गाइस, मैं ऊपर से चढ़ के आई ना, तो मुझे अजीब सा लग रहा है। तो मैं आज वही करने वाली हूँ। देखिए, मैंने साड़ी भी पहन लिया है और रील्स बना रही थी, इसलिए कान का झुमका उमका पहन लिया। अभी मैं करूँगी स्नीजिंग, क्योंकि मेरे पास टाइम बहुत कम है, क्योंकि नीचे बच्चे हैं अकेले। तो फटाफट मुझे करके जाना पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। पता नहीं गाइस, आज स्नीजिंग नहीं होता। तो गाइस, लगता है आज मेरा स्नीजिंग नहीं होगा, क्योंकि मैंने ऑर्डर सुबह को भी एक स्नीजिंग वीडियो बनाया था, तो इसलिए शायद नहीं हो रहा है।
तो गाइस ये वीडियो मैं लंबा नहीं करूँगी, इतना रखूँगी क्योंकि बच्चे चिल्ला रहे। और गाइस मैं कुछ भी करती हूँ ना तो मैं शांति से नहीं कर पाती हूँ क्योंकि बच्चों को भी देखना है, सब कुछ देखना पड़ता है इसलिए। तो गाइस आज के लिए इतना ही, प्लीज़ बुरा मत मानिएगा, नेक्स्ट टाइम मैं ज़रूर करूँगी। बाय।